हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ स्वस्थ और अच्छे होंगे और सारी फैमिली आपकी अच्छी होगी। तो स्वागत है आपका एक और वीडियो में। तो दोस्तों आज हमारे घर पे सब बीमार हो गए हैं। जैसा कि आपको टाइटल और थंबनेल देख के पता चल गया होगा कि ये वीडियो किस बारे में है। तो दिखाता हूँ आपको। मेरी वाइफ और मेरी बेटी को थोड़ी ज़्यादा दिक्कत हो गई है। बने रहिए वीडियो में, देखते रहिए दोस्तों। ये देखो दोस्तों क्या हो गया। ये मेरी बेटी को भी जुकाम, खांसी और बुखार हो गया और मेरी पत्नी रेशमा को बहुत तेज सर दर्द और बुखार, खांसी। ये पता नहीं कौन सा वायरल चल गया, एकदम से हो गया सारी फैमिली को। अभी डॉक्टर को फ़ोन किया था, बोल रहे थे कि दवाई लेने आ जाना क्लिनिक पे। तो थोड़ी देर में जाऊंगा दवाई लेने के लिए। दवाई दी थी, ठीक ही नहीं हो रहा तो सर तो बहुत ज़्यादा गर्म है। डॉक्टर के पास लेके जाएंगे इसको। डॉक्टर के पास जाएगा बेटा, सुई लगाएगा डॉक्टर। ये देखो दोस्तों, मेरी बेटी को आराम मिल रहा है सर दबाने से, अच्छे से लेटी हुई अब नहीं तो लगातार रोई जा रही है। और अभी मैं जा रहा हूँ दवाई लेने के लिए। अभी परेशान हो गए हैं, खांसी जुकाम पूरा शांत कमल हो गया है। बहुत जुकाम बहुत भयंकर हो गया। कौन सा वायरल चला हुआ ये आगे पता चलेगा, बताता हूँ आप लोगों को दवाई लाने के बाद। तो दोस्तों आज चुके हैं दवाई लेकर। डॉक्टर ने बोला है कि थोड़ा ये वायरल चल रहा है कोई खतरनाक। तो उन्होंने दवाई दी है एंटीबायोटिक, खांसी की, जुकाम की, एलर्जी की। देखते हैं कब तबीयत अच्छी होगी, इसलिए आज वीडियो नहीं बना पाए। दिखाते हैं आप लोगों को। ये खांसी की है शायद, एंटीबायोटिक, पैरासीटामोल। ये मेरी बेटी के लिए है। ये भी कोई सिरप है। ये भी कोई खांसी का ही सिरप है। फ्रेंड्स, आप भी अपनी फैमिली का ख्याल रखिए प्लीज़, क्योंकि वायरल चल रहा हुआ है, इसलिए कहीं बाहर मत जाइएगा थोड़े दिन के लिए। और अपनी फैमिली का, बच्चों का ख्याल रखिए। अगर कोई ऐसी दिक्कत होती है, खांसी जुकाम, तो तुरंत डॉक्टर के पास जाइए, मेडिसिन लीजिए और कोई काढ़ा ज़रूर पीजिएगा। तो दोस्तों इसी के साथ अलविदा लेता हूँ। आज वीडियो नहीं बना पाए तबीयत खराब की वजह से। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तो थैंक यू दोस्तों, बाय बाय दोस्तों, राधे राधे।